बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द मैनेजर ग्रुप रियल एस्टेट एंड कंस्ट्रक्शन कंपनी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्लाट नंबर 1039 स्ट्रीट नंबर 32 सेक्टर ई। जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया है कि टैंकियों की भराई प्लस लीन की गई है। उसके बाद आज जो है वो जो टैंकियाँ खुली हैं आपको वो दिखाते हैं कैसी खुली हैं। उसके बाद उसका पहले प्लस्तर होगा, प्लस्तर लगाने के बाद उसके ऊपर ज़ीरो की चिप्स लगाई जाएगी। साथ साथ लेआउट हो रही है, लेआउट मैंने करवा दिया है, निशान लगा दिए हैं। अब डोरी लगाई जा रही है जहाँ पे दीवारें आनी हैं और बीम वगैरह आने हैं। इसको कहते हैं डोरी छंडी जा रही है, वो भी आपको दिखाते हैं। और पहले आपको दिखाते हैं ये टैंकी, आप देखें ये बाहर से खुली है, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं अंदर से प्लस्तर शुरू हो गया, पहले इसकी गिटियाँ शिटियाँ निकाली गई हैं। ये एक बंदा अंदर आपको नज़र आ रहा होगा। अस्सलाम वालेकुम शाहिद भाई। शाहिद भाई ये लकड़ी की गिटी खासकर जो लकड़ी के पीस हैं सही तरह निकालने हैं। ठीक है सर, वो काटें यार ज़रा, ये जो पत्रियाँ नज़र आ रही हैं ठीक है सर। इसको काटें और प्लस्तर होगा। उसके बाद जैसा मैंने बताया आपको ज़ीरो की चिप्स होगी। दूसरी टैंकी ये आ गई, इसकी ग्राई नीचे कर दिया, साया आ रहा है इसलिए पूरी नहीं दिखा सकता। वैसे सफाई कर दी है इन्होंने मोटी मोटी, ये आप देख सकते हैं। मैंने कहा दिखा ही देते हैं। ये टैंकियाँ, दो टैंकियाँ तैयार हो गई हैं। ये हमें बेड पे काम देंगी। ये इंशाल्लाह आज प्लस्तर हो जाएंगी, कल ज़ीरो की चिप्स लग जाएगी। अभी आ गया हूँ प्लाट के अंदर। प्लाट में ये देखें, मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, ये आपने गौर से देखनी है। अस्सलाम वालेकुम मरीसन, इस साइड पे आ जाओ, बड़ी मेहरबानी, क्योंकि छड़ अच्छा अच्छा। ये देखें जी पहचाने बंदा कौन है। ये मेरे पुराने ठेकेदार चिनाई वाले मरीद सैन साहब, ये हमारे उस्ताद हैं, हम मरीद हैं इनके जी। ये है जी डोरी छंडी जा रही है। पहले हमने कमरों के निशान वगैरह लगाए हैं जहाँ पे ईंटें पड़ी हैं। ये देखें डोरी छंडी जा रही है। यार एक डोरी इधर से दिखानी है नाजरीन को, इधर जो लगाते हैं ना वो सही तरह लगाएं। ये आप देख सकते हैं निशान यार पक्के लगाने, इधर स्टील की किलें पड़ी हैं वो भी लगा लें। ये नाजरीन लगाई जा रही है डोरी। उसके बाद ये जो बोर हैं ये आप देख सकते हैं, इसमें सरिया नहीं है अभी। पहले जो हैं वो अभी इसमें डाली जाएंगी। वो रिंग और पहले जो हैं वो बना रहे हैं, वो इस मिट्टी की बैक साइड पे लगे हुए हैं सरिया वाले भी, वो भी आपको दिखाते हैं। और इस तरफ से नहीं कोई डोरी लगाते हैं, नाजरीन को दिखा दें। गिला करनी है, अच्छा कर लो, कर लें। अभी वो तार करेंगे रंग के साथ, फिर लगाते हैं जी। ये आ गए, बल्कि मैंने बंद नहीं किया कैमरा, अभी आ ही गए। लगाओ यार डोरी लगाओ। ये देखें जी रंग मरीसन कौन सा इस्तेमाल कर रहा है? अच्छा निशान नहीं, कलर कौन सा है? लाल है जी, लालो लाल है जी। मरीज सैन उस्ताद है जी साडा। मरीज सैन माशाल्लाह अच्छा आदमी है जी। ये लेआउट से लेके इंशाल्लाह ताला, जब पहले हमने लेआउट किया है, पहलों के निशान वगैरह दिए हैं आपने उस वक्त देखा होगा, उस वक्त से लेके इंशाल्लाह ताला यार इस दफ़ा चिप्स फिर आपने डालनी है ठीक है इंशाल्लाह सामने वफा की। ये देखें जी यार ये ज़्यादा रंग नहीं नीचे कराई जा रहे। मसला तो नहीं, निशान वो कालम वाला सरिया वाला ना, उत्थे कालम ना रख जाए। ये देखें जी एक डोरी छंडो जी, फिर थोड़े को इजाज़त चाहिए सरिया वाले दिखाइए इन्होंने, यानी नाजरीन। ये देखें जी ये देखें जी जहाँ पे आनी है दीवार, ये लगा दिया निशान। ये देखें मरीज है ना, आप ये डोरी वगैरह लगाएं, सुबह के लगे हुए हैं। तो मैं आपके लिए गर्मा गर्म जो है ना चाय लेके आता हूँ ठीक है जी। नाजरीन लेआउट के बाद मैं बाहर आया हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया ये होती हैं पैलें, ये आप देख सकते हैं। पहले इन्होंने रिंग बनाया, उसके बाद ये पैलें बनाई हैं, ये आप देख सकते हैं। कुछ इन्होंने जो बड़ी पैलें हैं ना, वो बंदे 3-4 आए हुए थे, मज़दूर भी थे, वो डाल दी हैं। अभी ये छोटे साइज़ की जो हैं ये डाल रहे हैं। ये फिरकी है, इसके साथ इन्होंने रिंग बनाया है। ये सरिया भी आ गया। अभी पहले ठा के इधर सूरज की रोशनी पड़ रही है, ये मैं आपको दिखा दूँ। अभी हम दोबारा चलते हैं प्लाट में जहाँ पे ये पैलें जो डाली जा रही हैं। इस दफ़ा हमने ये काम किया है, ये आप सरिया देख सकते हैं, 40 फुट की लेंथ है ये सरिया पड़ा है। अभी जो है पैलें डालने के बाद सरिया भी साथ बांधना शुरू करेंगे, तो ये भराई जो पैलों की है वो इंशाल्लाह ताला बेड के साथ होगी। नाजरीन ये आप देख सकते हैं इमरान साहब भी आ गए। ये पहले जो है खड्डों में डाली जा रही हैं, उधर रख दे यार, पहले उसकी है ये हाँ
ये देखें, ये पहल होती है, ये बोर के अंदर जा रही है, ये आप देख सकते हैं। ये देखें, बाकी ये आप देख सकते हैं जी, बाकी जो डाल दी हैं वो अभी डाल रहे हैं। इधर की कुछ रह गई हैं, कितनी रह गई हैं अपना इकराम ले वो भी, उसके बाद ये डाली जा रही है, आप देख सकते हैं जी। तकरीबन 20-22 फुट की पायल है, ये आप देखें, ये देखें, ये गई, ये आप देख सकते हैं। अभी इंशाल्लाह ताला थोड़ी देर बाद ये बेड बांधना शुरू कर देंगे, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, टैंकियाँ दोनों प्लास्टर हो गई हैं, ये भी और ये वाली भी, ये देखें जी प्लास्टर हो गए हैं। सुबह इंशाल्लाह ज़ीरो की चिप्स लगाएंगे, लेआउट भी हो गई है। ये पहले जो है जो बोर खाली थी वो भी डाल दी गई हैं, ये देखें माशाल्लाह बेहतरीन काम हो गया। और सरिये वाले को बता दिया जो डावल खड़े करने हैं, ये येलो डोरी आपको नज़र आ रही होगी, ये यहाँ तक इसका साइज़ वगैरह दे दिए हैं। रात को एक डंपर रेत का आ रहा है, वो बंदा एक लगाया है ताकि वो रास्ता बना दे, ये रास्ते का थोड़ा सा मसला था। सरिये वाले कुछ काम कर गए हैं, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। एल बना गए हैं क्योंकि सीधा सीधा सरिया जो है इसमें आएगा, क्योंकि इसमें पूरा बेड है। नाज़रीन, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था, काम जो सरिये का शुरू हो चुका है। पहले वो जो पैलें डाली गई हैं वो भी आपको दिखाई हैं, तो अभी इससे भी बात करते हैं। पहले तो आपको दिखा देते हैं। बच्चे ये एल कितने इंच का बनाया है? सर 6 इंच का। 6 इंच का, 6 इंच का नाजरीन एल है, दोनों साइडों पे है, इस साइड पे भी एल है, इस साइड पे भी। और ये जो कटिंग की है, ये कितने फुट सरिया काटा है आपने? सर 34 फुट 10 है। 34 फुट, ठीक है। और नाजरीन आपको ये भी बताएं, ये 6 सूत्र जो 4 सूत्र जो है ये बेड में डाला जाएगा, और जो पर्दी है वो 3 सूत्र की है, ऐसे ही है। तो ये हम इससे पूछते हैं इकराम ठेकेदार से कि ये कब तक हमें तैयार देंगे, क्योंकि हमने भराई करानी है, जल्द से जल्द काम को खींचना है इंशाल्लाह। सर आज और कल के दिन में फाइनल। अच्छा, परसों यानी जुमेरात को भराई हम करा सकते हैं जी। नाजरीन, साथ साथ जो भी काम होगा वो आपको दिखाते रहेंगे, आप हमारी वीडियो देखता रहा करें, और जो अपनी रहनुमाई से हमें नवाजा करें तो हमें खुशी होती है। इंसान है, कमी कताई हो जाती है, जहाँ पे हो आप हमारे से पूछ सकते हैं, कमेंट्स बॉक्स में जाके क्या कहते हैं मशवरा भी अपना दे सकते हैं, और हमारे से कोई सवाल करना चाहें हम इंशाल्लाह ताला उसका आपको जवाब भी देंगे जी। नाजरीन, जो काम हो गया मैंने कहा आपके साथ शेयर किया जाए। ये आप देख सकते हैं टैंकियों की जो है ज़ीरो की चिप्स दोनों की हो गई है, इसकी भी हो गई है और इसकी भी हो गई है। इसकी ज़ीरो की चिप्स देखें कितनी खूबसूरत चिप्स हुई है। और सुबह इंशाल्लाह ताला पानी जो है इसमें दोनों टैंकियों में भर दिया जाएगा, हमारा पानी जो है वो स्टोर हो जाएगा। अभी जो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, इसको कहते हैं बेड, बेड का सरिया जो है ना सिंगल जाल बिछा दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। ये देखें जी, पूरा सिंगल जाल जो है ये बिछा दिया गया। अब डबल शुरू करेंगे, उससे पहले ये पर्दी बांधेंगे, पर्दी के बाद साथ साथ बीम रखेंगे। नाजरीन, इतनी खुशी हुई है, आपने तो बताना ही बताना। 2-3 बिल्डर आए हैं, उन्होंने कहा चो साहब आप क्यों इतना नुकसान कर रहे हैं, ये तो ऐसे लग रहा है जैसे 5 सूत्र का सरिया डाल रहे हैं, जबकि ये फुल गेज का 60 ग्रेड का सरिया है और फुल गेज का सरिया है, और देखने में ऐसे ही लग रहा है जैसे ये 5 सूत्र का। ये देखें, तो ये देखें पर्दी का सरिया वो काट के लेके आ रहे हैं लड़के। ये देखें जी, ये 3 सूत्र का, 3 सूत्र वाला सरिया ऐसे लगता है जैसे 4 सूत्र का। फुल गेज का सरिया यूज़ किया जा रहा है। मैंने आपको कहा है आप जो मिस्टेक हो आप बताया करें। आपने तो नहीं बताया, मैं बताता हूँ। 1 मिनट रुकें यार सरिये वाले। ये देखें, ये बांधे किसने लगाए हैं? तो आपने लगाए हैं, शुक्र है आपने झूठ नहीं बोला बेटा, ये आपने गलत किया। ये देखें, आपने जो बांधे लगाए हैं, ये जो बांधा इसको कहते हैं नाजरीन, ये बांधे लगाए हैं ना, तारें डली हुई हैं। ये देखें बीच में क्या किया है, ये एक एक छोड़ते जा रहे हैं। ये छोड़ना नहीं है बेटा, ठीक है, इसको अभी लगाओ। ये इधर रख दो ना सरिये, इसको शुरू कर। नेक्स्ट टाइम ये गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है? ये बांधे पूरे लगाओ। जैसा कि नाजरीन आपने देख लिया, मुझे जो नुक्स मैंने पकड़ा है, सुपरविज़न का यही मकसद होता है, जो गलती कमी कताई हो बच्चों को बतानी चाहिए। अभी ये देखें पर्दी का सरिया साथ साथ डावल इनके, ये आप देख सकते हैं। तो इंशाल्लाह ताला जैसा पहले भी मैंने बता दिया है आपको, उम्मीद बड़ी है। इंशाल्लाह आप भी दुआ करें कि इंशाल्लाह ताला जुमेरात को बेड की भराई होगी। तो बाकी वीडियो जो है जब डबल जाल करते हैं, बीम बांधते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ।
जी नाजरीन, आप देख सकते हैं अभी ये सिंगल जाल जो है ना 4 सूत्र का ये बांध दिया गया, जैसे मैंने रात को डिटेल के साथ बताया है। तो अभी स्टील फिक्सर से बात हुई है, वो कह रहा है गीटियाँ रखनी तो अभी रख लें। ये 1-1 इंच का पत्थर नीचे रख रहे हैं जाल को उठाने के लिए। उसके बाद 5 इंच की गोड़ी बनाएंगे जो ऊपर वाले जाल को उठाएँगे। ये आप देख सकते हैं, साथ साथ बीम बांधे जा रहे हैं। ये देखें, जिस जगह पे दीवार आनी है ये बीम है, ये थ्रू आउट बीम जा रहा है। और ये जो दीवार है सिंगल दीवार है, इसकी नीचे से सिंगल पर्दी जा रही है क्योंकि ये 5 फुट की दीवार इसके ऊपर होगी। इसी तरह ये देखें गीटियाँ रख रहा है बंदा, ये सारी ये सब के नीचे दे दो, ठीक है, क्योंकि अभी उन्होंने सरिया दूसरा जो है ना वो डालना है, डबल जाल करना है, तो उससे पहले ये कर लो, बाद में नहीं रखी जाएंगी, ठीक है। ये आप देख सकते हैं अभी वो बीम बना रहे हैं। ये पर्दी जो है ये डबल है, ये आप देख सकते हैं थ्रू आउट डबल पर्दी जा रही है। ठेकेदार इमरान साहब भी माशाल्लाह टहर रहे हैं प्लाट में। इमरान साहब कितनी देर तक रेडी दे दोगे? सर शाम तक कोशिश तो है, अल्लाह कोशिश है, मुझे लग नहीं रहा, काम अभी काफ़ी पड़ा है। सर काम तो है, लगे हैं अभी, फिर अल्लाह नहीं कोशिश करें बस, इंशाल्लाह कोशिश करते हैं। काम मुकम्मल होगा तो कल की बुराई रखेंगे, वरना एक दिन आगे ले जाएंगे जी। ये बीम वगैरह ये आप देख सकते हैं जी, ये बना दिए गए, बार बार आपको दिखाता रहता हूँ, ये देख सकते हैं। और बेड के आखिर पे ये इसको एल कहते हैं, एल लगाए जाते हैं। अभी जो है डबल जाल शुरू करने लगे हैं, इससे पहले ये गीटियाँ दी जाएंगी। जी नाजरीन, आप देख सकते हैं जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, इस पूरे प्लाट में बेड डाला जा रहा है। बेड क्या होता है? बेड यही होता है, ये डबल जाल सरिया, एक नीचे जाल है, उसके बाद ऊपर है। नीचे वाले जाल में ये देखें गीटियाँ लगाई गई हैं, ये आप अपना मार्बल का पीस 1 इंच वाला लगाया है। उसके बाद ऊपर जो है ये घोड़ियाँ बना के लगाई गई हैं। ये घोड़ी दिखाना यार, ये है ये घोड़ियाँ जी, ये देख सकते हैं, ये लगी हुई हैं। 5-5 इंच की घोड़ी है, ये 1 फुट की तकरीबन बराई होगी इंशाल्लाह ताला। और ये साथ ये बीम भी है, ये आप देख सकते हैं, बीम की बराई तकरीबन 18 इंच हो जाएगी। और इसके बाद जो है कॉलम वगैरह खड़े किए जाएंगे, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। शाम हो गई, जितना काम हो सका मैंने कहा आपके साथ शेयर किया जाए, और ये बताना है आपने ये काम कैसा हो रहा है। बैरियर टाउन की कंस्ट्रक्शन, सेक्टर ई, बैरियर टाउन फेज़ 8, रावलपिंडी। ये देखें जी, लोग कहते हैं ठेकेदार काम नहीं सही करते हैं। लोग देख के जाते हैं, कहते हैं यार आपने इतना सरिया डाल दिया मगर अभी कंप्लीट नहीं हुआ। ये लगे हुए हैं, ये देखें आप, थोड़ा सा क्लोज करके भी दिखाता हूँ। ये देखें, ये साइडों पे आरसीसी, जैसा कि मैंने पहले आपको बता दिया था। अभी इसके ऊपर जहाँ पे कॉलम आने हैं वो कॉलम खड़े किए जाएंगे। जो टंकियाँ चिप्स हो चुकी हैं, प्लस्तर हो चुकी हैं, उसके ऊपर तराई लगाई जा रही है। ये आप देख सकते हैं। जी नाजरीन, आप देख सकते हैं ये अभी टंकियाँ पानी की भर गई हैं, ये भी भर गई है, ये दूसरी भी भर गई है, इसकी शटरिंग भी लग गई है। सुबह इंशाल्लाह भराई होने जा रही है, साथ ही इसके क्या कहते हैं भराई भी हो जाएगी और बेड की भराई भी होगी। ये आप देख सकते हैं कॉलम खड़े हैं, जहाँ पे कॉलम आने हैं, जिन्होंने लोड उठाना है। ये आप देख सकते हैं साइडों पे सारी आरसीसी है। बेड का काम हो गया कंप्लीट, सुबह होने जा रही है भराई। ये वीडियो आपको कैसी लगी है ये आपने कमेंट्स बॉक्स में जाकर बताना है। आज की वीडियो इसी दुआ के साथ ख़त्म करेंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, दुआ में याद रखें। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।